कबड्डी चल रही। तो यार मुझे भी खिला दो कबड्डी कबड्डी। नहीं जा साले को नहीं खिलाएंगे, इसको बहुत खांसी आती है। अरे भाई बस एक बार खिला लो, मैंने दवाई ले ली, मुझे अब हिचकी नहीं आएगी। एक ही बार खिलाएंगे यार, खांसी आए तो नहीं खिलाएंगे। लग जा इधर। भाई मैं जाऊं? नहीं तू नहीं जाएगा, तुझे बहुत खांसी आती, पहले मैं जाऊंगा। यार तू हार गया, अब मैं जाऊंगा। हेलो भाई ये क्या हुआ?